यहाँ जोएल अपने कुत्ते को दम घुटने से बचाता है, लेकिन वे एक बड़े कीड़े जैसे प्राणी से खतरे में पड़ जाते हैं। कुत्ता कीड़े को नदी में आकर्षित करता है और जोएल उसे एक ग्रेनेड से मार डालता है। जोएल एक परित्यक्त शहर में पहुंचता है और एक निष्क्रिय रोबोट माविस से मिलता है, जिसका एक पैर कीड़ा खा चुका है। माविस अपनी बची खुची शक्ति का उपयोग करके जोएल को अपनी प्रेमिका से संपर्क करने में मदद करती है और उसे अपने माता पिता की एक तस्वीर दिखाती है। इससे जोएल में गहरी भावनाएं उत्पन्न होती हैं।